छूटने वाला है, तो चलो ट्राई करते हैं। तो ये जो है मैंने छीटनी ये ले ली है और इसको मैं देखो सब ले लिया मैंने, ये देखो खत्म है। नाउ इट्स टाइम टू वेट। वेट कर लेते हैं। प्लीज़ कमेंट ख़राब मत करना, क्योंकि आप लोग क्या ही कमेंट था, इसके लिए मैं ये वीडियो पोस्ट कर रही हूँ। मैं अपने मुंह को कवर नहीं करूँगी नई हैंकी का यूज़ कर रही हूँ। दोस्त नहीं आई है, तीसरी आने वाली। ओह गॉड, कभी कभी आता ही नहीं है छे, कभी कभी आएगा तो एकदम कुछ ज़्यादा ही आ जाता है थोड़े से ही पाउडर में। मे बी अब आए वापस।